दुनिया का एक ऐसा शांत कमरा है जहां पर आपको अपने दिल की धड़कन और हड्डियों के रगड़ने की आवाज सुनाई देती है। उससे पहले यदि आप भारतीय हो तो इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और यदि आप और अन्य किसी देश से हो तो कमेंट करें। यह कमरा वॉशिंगटन में माइक्रोसॉफ्ट के हेडक्वार्टर में बना है, जिसमें बाहर की आवाज नहीं आ सकती और न ही अंदर की आवाज बाहर जाती है। ज्यादा शांति के लिए कमरे को प्याज जैसी संरचना के साथ डिजाइन किया गया है। इसका नाम गिनीज बुक में है और इसे शांत स्थान माना जाता है।